भाया मैं तो क्या कर रहा था पतंग उड़ा भाया था उड़ी तो छह को ने और चदरे को माड़ा आया यार और किसी ने उड़ा गया तो भाई पूरी बढ़ चुकी लैंड तो भाई ओ ईशान उड़ रही तो छह को नहीं सो अब देख गेल चल बाकी बाकी वो लाग रहे थे चदरा वाले धीरे धीरे उड़ा जाए कुंडे पतंग को ना धीरे धीरे चदरा वाले चल गो भाई किस तो ओ वाह किस तूने कर दिखाया यार यार वाह यार किस